इस मंदिर में भगवान नरसिम्हा की ये मूर्ति आज भी जिंदा है, क्योंकि जब पुजारी मूर्ति के मुंह में शरबत डालते हैं तो इसके गले से गटकने की आवाज आती है। ये मंदिर आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा के पास मंगलागिरी पहाड़ी पर स्थित है, जिसे लोग पनाकाला नरसिम्हा स्वामी मंदिर के नाम से जानते हैं। इस मंदिर में धातु से बनी भगवान नरसिंह की एक खुले मुंह वाली मूर्ति है, जिसमें जब पुजारी गुड़ का शरबत बनाकर कटोरे से मूर्ति के मुंह में डालते हैं तो उसके गले से गटकने की आवाज आती है और हर बार अंत में कटोरे में आधा शरबत बच ही जाता है। इसके अलावा इस मंदिर के पहाड़ी के अंदर एक सक्रिय ज्वालामुखी है, जो भगवान नरसिंह के कारण आज तक नहीं फटी है। जय नरसिम्हा स्वामी।